आज सुबह ही मैं अपने ट्रैक्टर को लेकर वहाँ जा रहा हूँ। तो बात है कुछ ऐसी, हमें अपने एक मटर के खेत में पानी लगाना है। इसलिए मैं सुबह ही ट्रैक्टर को बाहर निकाल कर ट्रॉली को फांद लेता हूँ, क्योंकि अभी तो हमें अपने खेत पर पाइप भी ले जाने हैं। इसलिए हम अपने फार्म हाउस पर जाकर पाइप को ट्रॉली में लाद लेते हैं और फिर मैं ट्रैक्टर लेकर अपने खेत पर चला जाता हूँ। ट्रैक्टर को खेत के पास खड़ा करके मैं पाइपों में बंधी रस्सी छोड़ देता हूँ और एक एक करके मैं सभी पाइपों को ट्रॉली से नीचे डालने लगता हूँ। पापा और ताऊ मिलकर पाइपों को खेत में ले जाने लगते हैं और मैं भी जल्दी जल्दी सभी पाइपों को ट्रॉली से नीचे उतार कर अभी पाइपलाइन डलवाने लगता हूँ। हमें अपनी पूरी पाइपलाइन को खेत में डालने में काफी समय लगता है, क्योंकि अब तो धूप भी बहुत तेज पड़ने लगी है। इस कारण हमें पूरी पाइपलाइन को डालने में काफी समय लगता है। पूरी पाइपलाइन डालकर पापा ट्रैक्टर को लेकर घर पर चले जाते हैं और मैं भी अपनी इलेक्ट्रिक लेकर घर पर आ जाता हूँ। प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।